हाँ, हमारे घर पे आ गया एक नया मेहमान। मेहमान दिखाऊं, Z900। तो क्या ये मैंने ले ली है? बाइक्स तीनों सामने लाइन पे लग चुकी है। ओह माय गॉड, देखो टिपिकल व्लॉगर्स लाइफ, सारे के सारे लगे पड़े हैं, मतलब। तो यार आज ना घर पे, वैसे मैं बिल्कुल लेट निकल रहा हूँ घर से। अराउंड अराउंड टाइम हो गया है 2:38। माय गॉड, आज तो बहुत ही लेट हो गया। एंड हमारे घर पे आ गया एक नया मेहमान। मेहमान दिखाऊं, तो वैसे तो थोड़ा सा डरे नहीं, तो मैं थोड़ा आराम से दिखाना चाहूँगा। बट ये देखो, इन्होंने दे दिया है, मतलब अंडा जो है ना इनका, उसमें से निकल गया चूज़ा बाहर। अच्छा अच्छा, तो ये ठीक है ठीक है, मैं कुछ नहीं कर रहा। वही गुस्से में आ गई वो। तो ये घर पे आ गए नए मेहमान, और इन मेहमान को ना जल्दी दिखाऊंगा, मतलब जब जब ये नहीं होंगी ना आसपास में, तब दिखाऊंगा। बहुत ही क्यूट सा, इतना छोटा सा। सुबह ही देखा तो सुबह ना अंडा टूटा हुआ मुझे दिखा, और टूटा हुआ अंडा देखते ना मैं घबरा गया। मैंने मम्मी को पूछा, मैंने कहा मम्मी ये अंडा टूटा हुआ है, क्या हुआ? तो मम्मी कहती है मुझे भी नहीं पता, कल एसी वाला आया था ठीक करने, उसने तो कुछ नहीं किया। मैंने कहा नहीं, मैंने एसी वाले को बहुत अच्छे से समझाया था, क्योंकि एसी ये लगा हुआ है। तो मैंने एसी वाले को बहुत अच्छे से समझाया था कि नहीं भाई, बहुत ध्यान से करना, वो अंडे के आसपास और उस घोंसले के आसपास बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, कुछ भी बहुत अच्छे से करना जो भी करो। तो उसने ही टुक केयर, मतलब बहुत ध्यान से किया उसने। तो अच्छा लगता है ना घर में कोई, मतलब नया सा ऐसे अनवांटेड मेहमान आ जाए, तो इट फील्स गुड एक्चुअली। तो वही अपन आ गए हैं ऑफिस, और ओ माय गॉड, तो आज थोड़ा सा ऑफिस डिफरेंट लग रहा है। डिफरेंट मतलब अपनी वायरल ये खड़ी है। ओ माय गॉड, आए हाय, इसको देख के हमेशा प्यार ही आ जाता है। मतलब इस बाइक, ये एक ऐसी बाइक है जिससे मुझे वाकई में प्यार है। ये देखो, कोई बैठा हुआ बीमार प्राणी। तो मैडम को हो गया है कोविड नेगेटिव। यहाँ पे खड़ी है वेनम, वेनम 2.0। तो आजकल क्या है, मैंने सारी बाइक्स ना ऑफिस में खड़ी कर दी है। प्लस यहाँ पे एक नया मेहमान, Z900। तो क्या ये मैंने ले ली है? अब थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, बताता हूँ बाद में, थोड़ी देर बाद में। यहाँ पे ये देखो, सब काम में लगे हुए हैं। हेलो हाय कर दो भाई सारे। चलो, बाकी सब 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 हेडफोन लगा के बैठे हैं, किसी को कुछ नहीं पता अभी। सारे अपने अपने वीडियो एडिटिंग में लगे हुए हैं। यहाँ पे ये एक गोवा की वीडियो चल रही है, थोड़ी सी प्ले कर दे। हाँ बस बस बस, ये देखो, ये यहाँ पे चल रहा है। ये यहाँ पे क्या लगा हुआ है, यहाँ पे भी एक प्रोजेक्ट चल रहा है। कुछ क्या चल रहा है भाई? ये शोकेस। ओके, ऑटो बेस्ट का शोकेस चल रहा है। यहाँ पे भी एक गोवा की वीडियो चल रही है, एंड एवरीबडी इज़ ऑन वर्क। तो वैसे आज मैं सुपर एक्साइटेड हूँ, और मेरे को लगता है कि चलो एक काम करते हैं, बाइक्स को स्टार्ट करते हैं और कुछ डिफरेंस चेक कर लेते हैं। वैसे तो तीनों ही अलग अलग सेगमेंट की बाइक्स हैं। दिस इज़ 1300 सीसी 197 bhp, जो मेरी अपग्रेडेड है अराउंड 203 bhp में। 1000 सीसी एंड समवेयर 200 bhp, और 900 सीसी 136 bhp। तो कुछ कंपैरिजन करें, चलो कुछ एक्साइटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दे दिया एक डीवी मीटर। क्या बोल रहे थे अभी, दोबारा बोलना। ये वो है ना, कॉल चेक करने का। 81 ml पी इसने। आपका 84 आ रहा है, 96 भी पहुँच गया। वो फिगर आउट नहीं कर रहा है कितना। तो दिस इज डीवी मीटर। अब मैं शांत हो रहा हूँ, सुन लो। चेक चेक चेक। तो ये ऐसे काम करता है एग्जैक्टली, जितना मैं बोलूँगा उतना ही ये रिकॉर्ड करता चला जाएगा। सनत कुछ बोलिए। हेलो सर, आई एम अ बिग फैन ऑफ योर्स। ओके, 93 डीबी। कैसी टर्बो फैमिली? 94, ओ माय गॉड। 115। ये कान फटने वाले थे। हाँ जी, आप क्या बोलना चाहेंगे? हेलो हेलो। दोबारा वैसे ही वाला, वैसे ही वाला। और तेज बोलना हाँ कुछ। हाँ। सनत भाई तुम एक नंबर के बंदे हो। सनत भाई एक नंबर के बंदे हो। 104 डीबी में आया है ये। ये रिकॉर्डेबल है। तो एक काम करते हैं, ये खड़ी एक बाइक, दूसरी बाइक एंड तीसरी बाइक। क्या बात है। तो उसके बाद चेक करेंगे कि कौन सी बाइक कितनी ज़्यादा साउंड कर रही है और कौन सी ज़्यादा लाउड है। तो
लेट्स डू इट। देखो टिपिकल व्लॉगर्स लाइफ, सारे के सारे लगे पड़े हैं। मतलब ये यहाँ शूट कर रहा है, ये यहाँ शूट कर रहे हैं, वो वहाँ शूट कर रहा है, ये भी अपना मोबाइल लेके लग गया। बाइक्स तीनों सामने लाइन पे लग चुकी है। ओह माय गॉड, मतलब सब काम पे लगे पड़े हैं। वैसे तीनों बाइक्स खड़ी हुई बड़ी अल्टीमेट लग रही हैं। आई विश मैं किसी टाइम पे यहाँ से लेके और यहाँ तक एक लाइन लगा पाऊँ समवेयर। 10 to 12 बाइक्स हों अपने गैराज में, कुछ ऐसा सपना है। और सपना अपन कोशिश करेंगे कि जल्दी जल्दी पूरा कर दें। वैसे बहुत जल्दी एक खुशखबरी भी देने वाला हूँ, बट अभी इस वीडियो में उस बारे में बात नहीं करेंगे। अभी इन तीनों की एक बार डीवी टेस्ट करते हैं कि कौन सी बाइक कितनी लाउड है। तो गाइस मैं अब ये डीवी मीटर मेरे हाथ में, और फाइनली बाइक्स तीनों हमने लाइन अप कर ली है। मतलब थोड़ा सा तैयारी कर ली है ब्लॉग बनाने के लिए, आप लोगों के लिए। एंड आज टेस्ट करते हैं पहले तो तीनों बाइक्स के स्टिल आरपीएम पे कितना डीवी आ रहा है। एक एक करके स्टार्ट करेंगे कि स्टिल पे कितना मैक्सिमम जाता है। तो मैक्सिमम डीवी, अगर हम बाइक बिल्कुल न्यूट्रल पे तो कितनी सबसे ज़्यादा आवाज़ है। उसके बाद देखो फुल थ्रॉटल तो मैं यहाँ नहीं दे पाऊँगा क्योंकि ऊपर अपने होटल भी है और आसपास कॉलोनी भी है। बट हाँ, एक आरपीएम रेंज सेट कर लेंगे कि इस आरपीएम तक किसकी साउंड मैक्सिमम आ रही है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो जाकिर कौन सी बाइक लेना चाहते हैं तीनों में से? अगर तेरे को लेनी है कौन सी बाइक लेना चाहते हैं? सबसे अच्छी तो वही लेनी है। मतलब वायरल लेना चाहिए। ठीक है, तो वैसे अगर सैलरी कट जाएगी मेरी, वो पता है मेरे को। नहीं आएगी, वो भी आएगी एक दिन पक्का आएगी, और 100% आएगी। और सच बता रहा हूँ, मैं पर्सनली बता रहा हूँ, मेरे ऑफिस में बहुत अच्छी टीम है, सारी काफ़ी बड़ी टीम है। बट इसका मैं एक चीज़ अप्रिशिएट करता हूँ कि ही इज़ वेरी हार्ड वर्किंग। मतलब ही इज़ ब्लेस्ड, वेरी हार्ड वर्किंग। क्यों भाजी? मतलब किसी को कोई शक है हार्ड वर्किंग? नहीं ना। मतलब बिलीव मी, ये सुबह ज़रूर कभी कभी लेट आता है, कभी कभी, बट रात को कई बार ऐसा होता है कि 11:30 12:30 बजे तक, मतलब ये हमारे ग्रुप बना हुआ है, उसमें चेकआउट कर रहा होता है। चेकआउट 12:30 बजे, मैं इसको कहता हूँ 12:30 बजे क्या करता है? कहता है मुझे काम। बट वेरी गुड वन। एंड ये बच्चा बहुत आगे जाना है, मतलब वैसे चाहे अपनी टीम में जाए चाहे बिना टीम के जाए, पर आगे बढ़ जाएगा और वो पक्का है 100%। मतलब वायरल नहीं आएगी। तो गाइस अब हम क्या करने वाले हैं कि इसमें दिस इज BMW S1000 RR 1000 cc 200 bhp एक्रापोविक का फुल सिस्टम, एक्रापोविच एक्चुअली राइट वर्ड यूज करता हूँ, एक्रापोविच का फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगा हुआ है इसके अंदर। और अपन जितने भी डीवी मीटर पे टेस्ट करने वाले हैं, एक डिस्टेंस बना लेंगे कि इतनी दूर पे ही करना है, क्योंकि एग्जॉस्ट का सब में गैप है। तो ये मत समझना कि मैं किसी में पास जा रहा हूँ किसी में दूर जा रहा हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं है। एग्जॉस्ट के डिस्टेंस से एक डिस्टेंस ले लेंगे कि इतनी दूर रखना है, एंड फिर डीवी चेक करनी है। तो इसको स्टार्ट करते हैं। तो जाकिर ये स्टार्ट करेगा तू अब। चलो भाजी आप सुपर बाइक यूज करते हो, इधर आओ। नेवर एवर ऑफ यहाँ से। अच्छा, फ्यूल कट, ऑलवेज फ्यूल कट, नो इग्निशन कट। इग्निशन कट इज आपने पूरे इलेक्ट्रॉनिक ही काट दिए भाई। फ्यूल कट मतलब प्रॉपरली जो कार्बोरेटर में फ्यूल था उसको आपने कट किए इलेक्ट्रॉनिकली, एंड उसके बाद चाबी ऑफ किए। नेवर एवर डू दिस। आप अपने घर की लाइट काटोगे सीधे एमसीबी? हाँ, सीधी एमसीबी नहीं कटती है, बटन बंद होता है। 5G सुपर बाइक है। तो एनीवेज पाजी चलाते हैं वैसे Z900 पाजी की खुद की बाइक है, एंड अभी जल्दी अपग्रेड करने की सोच रहे हैं। मोस्ट प्रोबेबली जल्दी एक उसकी भी न्यूज़ देंगे और डिलीवरी वीडियो बनाएंगे। एनीवेज अब डीवी चेक कर लेते हैं। इधर आ जा भाई, पीछे आ जा, यहाँ पे इस वाले एंगल पे तू आगे चल जा, तेरे को स्टार्ट करनी है। तो मैं चुप हो रहा हूँ, शांत हो रहा हूँ 1 मिनट के लिए। तो दिस इज 51 dB, बिल्कुल साइलेंस पे।
तो ये जा रहा है करीब करीब 96 डिग्री, अराउंड 96। तो ये था 96 डिग्री अराउंड जब ये स्टिल थी, मतलब जिस पे अपन ने एक बार भी रेव नहीं किया, रेविंग नहीं की। अराउंड गैप नाप ले भाई, कितना है ये? ये होगा 2 फुट के आसपास, तेरे एक हाथ के आसपास, ये रहा बस यहाँ तक। चल ठीक है, मैंने इतना ले लिया, ठीक है। चलो उधर जाओ, हाँ ये भी है वापस नीचे झुक। चलो ये गैप ले लिया मैंने, चलो जाओ। तो ये वापस से इसको न्यूट्रल कर लेते हैं बिना बोले। अराउंड 90 डिग्री समवेयर। तो ये था 90 डीबी, इसका 96 था, राइट? Yes. तो 6 डीबी का फर्क दोनों में। एंड अब आ जाते हैं इससे यहाँ पे, ले लिया। चलो तो ये थोड़ा सा कैमरा पे ज़्यादा पास लग रहा होगा क्योंकि उसका एग्जॉस्ट ही छोटा है। वायरल का आया अराउंड 80 डीबी, 88 डीबी, अराउंड 89 डीबी। एक और फ़र्क है कि इसमें ड्यूल एग्जॉस्ट है, तो आवाज़ थोड़ा सा ना एक साइड से, मतलब दोनों को मिलके आती है, तो एक साइड से एक्चुअली कैलकुलेट नहीं कर सकते, बट स्टिल हम नापेंगे ऐसे ही। अब चेक करते हैं थोड़ा सा रेव देखें। तो भाई ये अपन अब दोबारा स्टार्ट कर रहे हैं और 4000 आरपीएम तक 3 बार रेव करेंगे और उसके बाद 4000 आरपीएम पे एक बार स्टिल कर देंगे ताकि पता लग जाए कितने डीबी आ रहे हैं। चलो जी, करो जी। करीब 105 डीबी, 105 डीबी जब अपन 4000 आरपीएम पे स्टिल रखा हुआ था अपन ने। एंड अब चेक करते हैं दूसरा। तो ये थी 107 डीबी। एक्चुअली अभी तक तो ये विनर हो रही है मेरे हिसाब से 4000 आरपीएम पे। अब चेक करते हैं वायरल को। ये इसका दाम मुझे लगा था यही रिएक्शन आएगा। on 4000 RPM. 107 somewhere. BMW 106 नहीं 103 शायद, मेरे को याद नहीं है, चलो देख लेते हैं। अब अपनी स्किप हो गए, बड़ा लगता है ये मेरा बच्चा है। तो गाइस ये था डीवी टेस्ट। अब एक काम करते हैं, एक बार सिर्फ एक रेव, ज़्यादा देखो शोर नहीं बचा सकते यहाँ पे, क्योंकि मुझे पता है ऊपर से कोई ना कोई भी आने वाला है, कहने वाला है कि भैया क्या कर रहे हो, क्या चाहते हो। बट एक बार एक डीवी टेस्ट थोड़ा सा
हाई रेप पे तीनों बाइक्स का। भाई ये सिर्फ 5000 RPM था अभी। कान फट गए। 111 100 से ऊपर था। चलो इसको करते हैं। भाई घबरा गया। भाई पीछे हो जाओ, मैं पहले बता रहा हूँ। कहीं मेरा ये था 5000 RPM। 123 123 123 123 130 23 23 इसकी फिर अच्छे से रिकॉर्डिंग है, कोई बात नहीं। यहाँ ना ये पूरा मतलब वो चल रहा है सरकाज़म। उसको दोबारा करेंगे। एक 121 साइड बदल ली साइड बदल ली ये एक्चुअली सही बात है। मतलब ऑनेस्टली बताऊं तो वैसे बहुत ज़्यादा लाउड जब मतलब बहुत ज़्यादा हाई आरपीएम पे मैं चल रहा होता हूँ ना तो उसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही होती है। ये जब नॉर्मली हम स्टिल में स्टार्ट करते हैं तो ये एक्चुअली बहुत ज़्यादा शोर मचा रही होती है, बट स्टिल मतलब मेरे को तो खैर दोनों से प्यार है, बट इससे बहुत ज़्यादा प्यार है। आई डोंट नो व्हाई। मतलब बूसा भी नहीं, वायरल लव इज़ लाइक फॉरएवर। तो मैं आ गया हूँ घर पे। मम्मी जा रही है अभी सब्जी लेने, मतलब क्रंची। इसके लिए हम ना स्ट्रॉबेरी क्रंचीज लेके आए थे। कितने टाइम पहले? 1 महीना हो गया होगा। और ये कह रही है कि क्रंचीज वाले पड़े हैं 1 महीने बाद घर के अंदर। क्या 1 महीने तक इस घर में कुछ मीठा टिक सकता है? ये देखो ऐसे होने के बाद तुम्हें लगता है ये ऐसे ही आ गया? कितनी मेहनत लगती है इसको अब करने में? मुझे वो खानी है, ढूंढ के दो ना। ढूंढो तो सही, क्या पता मिल जाए। अब तो पता ही नहीं कहाँ चली गई होगी वो, नीचे कहीं। मेरी किस्मत देखो ना please। तो यहाँ पे यही चलता रहता है दिन भर, मतलब कुछ ना कुछ मस्ती। एनीवेज गाइस, किस बाइक की आवाज़ ज़्यादा अच्छी लगी मुझे ज़रूर बताना, नीचे कमेंट्स करना। एंड मुझे पर्सनली अगर मैं सच बताऊँ तो वायरल जैसी आवाज़ मुझे कभी भी किसी बाइक की नहीं लगती है। जो पॉप एंड बैंग वायरल मारती है ना, और जितनी लाउड हो जाती है, मुझे लगता नहीं है कि शायद ही कोई बाइक होती होगी इतनी। मतलब आई पर्सनली थिंक, वैसे ऑल्दो S1000 RR जो अपनी वेनम है वो भी काफ़ी लाउड है, बट स्टिल वायरल थोड़ी सी डिफरेंट साउंड करती है। तो अगर डीबी टेस्ट पसंद आ गया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो। मिलते हैं नए व्लॉग के साथ कल सुबह 7:30 बजे। बाय बाय, टेक केयर एंड लव यू टर्बो फैमिली।